आज हम बहुत परेशान हैं और हमारा जो बिल्ला है वो नहीं मिल पा रहा और सब जगह हमने ढूंढ लिया और अलमारी में हमने खोला तो अलमारी में देखते हैं कि वो क्या है कि नीचे बैठा हुआ। आइए हम आपको दिखाते हैं कि देखो ये कैसे छुपकर यहाँ पर बैठा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि इसने पूरा दिन भर आज हमें बहुत परेशान किया और आज शाम को जब हम अलमारी खोली तो ये अलमारी के अंदर मिला और अभी डर के मारे निकल भी नहीं रहा है। आजा बच्चा, बाहर आजा, आजा जल्दी आजा।